Hello students. Let's begin with the new poem Rain on the Roof and it is written by Kurt Kinney. When the sky is covered with dark clouds and it starts raining, have you ever listened to the patter of soft rain on the roof? What thoughts flashed through your mind as you heard this melody of nature? Read the poem to find out what the poet dreamed of while listening the rain. When the humid shadows hover, humid shadows means dark big clouds, and hover means to wander over all the starry spheres starry' face means sky full of stars. and the melancholy darkness. melancholy means sadness and gently weeps in rainy tears. Here poet says that. when the sky is covered with stars then suddenly डार the big clouds wandering there start to wander there means जब हमारा जो आसमान है तारों से भरा होता है ब्राइट चमक रहा होता है तब अचानक से बड़े बड़े बादल मंडराने लगते हैं हवर मीन्स टू वंडर मंडराने लगते हैं और अचानक से वहां अंधे अंधेरा मीन्स डार्कनेस हो जाता है सैडनेस आ जाती है जेंटली वीप्स इन रेनी डे और तभी जो क्लाउड्स हैं वो रेन में कन्वर्ट हो जाते हैं ठीक है वट अ ब्लिस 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 मीन्स हैप्पी हैप्पीनेस टू प्रेस द पिलो ऑफ अ कॉटेज चैम्बर बेड कॉटेज चैम्बर मीन्स बेडरूम तभी एंड लाई लिस्निंग टू द पैटर ऑफ द सॉफ्ट रेन ओवर हैड जब मैं अपने बेडरूम में अपने पिलो पर सर रख के लेटा होता हूँ और लेटे लेटे मैं अपने घर की छत के ऊपर जो बारिश की बूंदों का साउंड जो सुनाई देता है मेरे कानून में सुनाई देता है वो मुझे बहुत ज्यादा खुशी देता है ब्लिस आनंद देता है ठीक है एंड नेक्स्ट इज एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स हैज एन इको इन द हार्ट एंड अ थाउजेंड ड्रीमी fancies. into busy being start here tinkle again its meaning is the sound of the sound of rain shingles means tiles tiled roof कोमींस means रिपीटेड साउंड ओके जब भी मेरी टाइल जो रूफ है उसके ऊपर बारिश गिरती है टप टप की आवाज आती है तो उस आवाज की का जो रिटर्न रिपीटेड साउंड है वो मेरे हार्ट में आता है ठीक है वही जो साउंड है मेरे हार्ट में भी होता है एंड अ थाउजेंड टाइनी ड्रीमी फैंसिस इन टू बिजी बींग स्टार्ट बिजी बींग मीन्स ह्यूमन बीइंग जो ह्यूमन बींग होते हैं बिजी ह्यूमन बींग उनके मन में थाउजेंड्स ड्रीम्स आने स्टार्ट हो जाते हैं ऐसे मौसम में एंड अ थाउजेंड रिकलेक्शन मीन्स मेमोरीज और थाउजेंड सी मेमोरीज बहुत सी मेमोरीज जो हैं वो याद आती हैं वेव देअर एयर थ्रेड इन टू वूफ और जो लोग हैं वो अपनी मेमोरीज का अपनी यादों का ताना बाना एयर थ्रेड्स weave देयर एयर थ्रेड इन टू वूफ यहाँ पर इसका मतलब है कि अपनी यादें यादों को बुनने लगते हैं मीन्स अपने सपने बुनने लगते हैं यहाँ इसका ये मतलब है एंड आई लिसन टू द बेटर ऑफ द रेन अपॉन द रूफ और ये तब होता है जब मेरे छत के ऊपर बारिश की बूंदें टप टप करती हैं नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज इन ईयर्स अगोन अगोन मीन्स ईयर्स अगोर्स सेवरल ईयर्स अगो पोइट्स मदर इज नो मोर लेकिन वो पहले की याद करता है कि मेरी यादों में मेरी माँ भी आती है जैसे वो कुछ साल पहले आया करती थी जब हम सो रहे होते थे मैं और मेरे डार्लिंग ड्रीमर्स मीन्स उसके सिबलिंग्स जो थे ठीक है पोइट के siblings, के ब्रदर सिस्टर ठीक है उनके पास उनको देखने आती थी वैसे ही मुझे लगता है शी लेफ्ट देम टिल द डॉन और सुबह होने से पहले वो चली जाती थी मुझे ओ आई फील हर फोन लुक ऑन मी और मुझे अभी भी फील होता है उसका प्यारा सा चेहरा जैसे अभी भी मुझे वो देख रही है एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन This means listen. It means voice. फिर से मुझे वो चीजें याद आती हैं जब मैं वो बारिश की बूंदे जो है उसकी आवाज सुनता हूँ विच इज प्लेड अपॉन द शिंगल्स जो कि मेरी जो मेरा जो रूफ है उसके ऊपर जब बारिश की बूंदें गिरती हैं तब मुझे ये शादी मेमोरीज याद आती हैं अपनी मदर की यादें आती हैं कुछ अच्छे अच्छे सपने में देखने लग जाता हूँ ये सब चीज़ें मुझे याद आती हैं जब ऐसा मौसम होता है और मेरे रूफ पे जब टप टप की आवाज़ आती है सो दिस वॉज द पोइम थैंक यू